हेलो गाइस, ट्रिपल एससी पंजाब रीजन के लिए 31 दिसंबर से पहले टाइपिंग टेस्ट डेट्स अनाउंस कर देगा। तो गाइस अभी आप लोगों के पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है, क्योंकि ट्रिपल एससी ने पहले ही पंजाब रीजन के लिए जिन बच्चों को टाइपिंग टेस्ट पे बुलाना था उनकी लिस्ट जारी कर दी थी। तो अब तो सिर्फ उन्हें बुलाना है, तो वो आपको हद से हद 15 से 20 दिन और देंगे। तो मोटे तौर पे ये कहा जा सकता है कि आज से आपके पास लगभग 1 महीना है। इस 1 महीने में ना केवल आपने अपनी स्पीड को अटेन करना है बल्कि उसे मेंटेन भी करना है। तो गाइस सेल्फ मोटिवेटेड रहें, किसी से डिमोटिवेट ना हो और दिल लगाकर तैयारी करो। गाइस ये वही एग्ज़ाम है जिसमें वेटिंग लिस्ट में आने वाले हर कैंडिडेट को जो मिल जाती है अगर वो टाइपिंग टेस्ट पास करता है। तो अगर आपके नंबर कम भी हैं तो घबराए नहीं, पहले टाइपिंग टेस्ट तो पास करो, बाकी आपके लक के ऊपर है। और गाइस 500 से ज़्यादा बच्चों ने टेस्ट सीरीज़ ली है, लगाई है, कॉन्फिडेंस को अटेन किया है। तो आप सभी लोग भी टेस्ट सीरीज़ लें, सारी टेस्ट सीरीज़ लगाएं। बच्चे मुझसे पूछते हैं कौन सी टेस्ट सीरीज़ लें, मैं कहूँगा 1.0 से 4.0 सारी लगाओ। और गाइस टेस्ट सीरीज से ही आपको अपना आकलन होगा, उससे ही आपको पता लगेगा आप कहाँ स्टैंड करते हो और आपका कॉन्फिडेंस अटेन होगा। तो गाइस घबराएं नहीं, ये टाइम टेस्ट की तैयारी करने का है। बहुत जल्द टाइपिंग टेस्ट होगा और आप सभी लोगों को नौकरी मिल जाएगी। चलिए आगे मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।